सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज सात सितंबर 2021 है और ये सात सितंबर को अल्हम्दुलिल्लाह तह योम तहफ़ुज़े ख़त्मे नबूवत के नाम से इसको मनाया जा रहा है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सिलसिला चलता रहेगा और हर साल सात सितंबर जो है आएगी तो इसमें ये तह योम तफ़ुज ख़त्म नबूत के नाम से इनशाला इसको मनाया जाएगा यौम ख़म नबूत जो है ये मनाना यानि कि सात तारीख को इसलिए कि आज से कई साल पहले सात सितम्बर उन्नीस सौ चौहत्तर को हमारे बुज़ुर्गान दीन जो थेमा कराम जो थे उन्होंने इसके ऊपर बहुत सारी कोशिशें की उन्होंने कुर्बानियाँ दी और इसके ऊपर दलाइल दे के इसम्बली तक भी फ़ाइनल जा के और फिर वहाँ यानी कि प्रूफ काफ़ी सारी बहसें करने के बाद सात सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को ये आयन पास हुआ जिसमें जो हैं जितने मरजई हैं आ, जितने कादियानी हैं ये जितने गुलाम आ, गुलाम गुलाम मोहम्मद कादियानी के मानने वाले हैं उसको सही या नेक या नबी या कुछ भी मानने वाले उनको मरतद और दार इस्लाम से खारिज करार दिया गया है मैंने कुरान पाक की आयत आपको सुनाई थी आइए हदीसी मुबार जो है वो भी मैं कुछ आपकी खिदमत पेश करता हूँ इन है फ़ायदा होगा नंबर एक हदीस पाक सईदना अबू हुरारा रदील्ला तु से रिवायत है कि रसूल सल्ला वसलम ने इशाद फरमाया मेरी मिसाल और मुझसे पहले अम्बिया कराम की मिसाल इस शख़्स की तरह है जिसने बहुत हसिन और जमील एक घर बनाया मगर इसके एक कोने में एक ईंट की जगह छोड़ दी लोग इसके गिरद घूमने लगे और ताज्जुब से ये कहने लगे कि इसने ये ईंट क्यों ना रखी फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कसर नबूवत की वो ईंट हूँ और मैं ख़ाताबी जीन हूँ मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है फजाइल है बाब्र सर खातमन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें ये इनशा लजीज़ सफ़ा नंबर बारह सौ पचपन और हदीस पाक नंबर जो है दो हज़ार दो सौ छियासी के ऊपर आप इनशा उम्मीद है आपको ये मिल जाएगी नंबर दो सही तरह सोबान रजी अल्लाह तुम से रिवायत है कि रसुल्ला तसल् ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाहजल ने मेरे लिए तमाम रुए ज़मीन को लपेट दिया और मैंने इसके मशरकों और मगरबों को देख लिया और इस हदीसी पाक के आखिर मे शाद फरमायान करीब मेरी उम्मत में तीस कदाब होंगे जूठे होंगे इनमें से हर एक गुमान करेगा कि वो नबी है हालांकि मैं खातमन नबी जीन हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं है अबू दोशरी की हदीसी पाक है हदीसी पाक नंबर चार हज़ार दो सौ बावंजा नंबर तीन सैदाबर रवायत सरकार तसल ने फरमाया मुझे छे छे वजूहात की बिना अम्बिया पर फजीलत है छः वजह से अम्बिया कराम पर फजीलत दी गई है उन्हें नंबर एक मुझे जाम इकलिमत अदा किए गए हैं नंबर दो रोब से मेरी मदद की गई है नंबर तीन मेरे लिए गनीमतों को हलाल कर दिया गया है नंबर चार तमाम रुए ज़मीन को मेरे लिए तह, तहारत और नमाज की जगह बना दिया गया है नंबर पाँच मुझे तमाम मखलूक की तरफ नबी बनाकर भेजा गया है और नंबर छः और मुझ पर नबियों के सिलसिले को ख़त्म किया गया है मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है किताबुल मसाजिद में और हदीस पाक नंबर पाँच हज़ार पाँच सौ तेईस हदीस पाक नंबर और सफ़ा नंबर दो सौ छियासठ नंबर चार सीना जब जबीर बिन मत से रिवायत है के रसूल पाक वसल्लम ने शाह फरमाया बेशक मेरे मुतअद्दद नाम हैं मैं मुहमद हूँ मैं अहमद हूँ मैं माही हूँ कि अल्लाह ताला मेरे सबब कुफर मिटाता है मैं हाशिर हूँ मेरे क़दमों पर लोगों का हशर होगा मैं आकिब हूँ और आकिब वो जिसके बाद कोई नबी नहीं तिरमिजी शरीफ की किताबुल अदब में ये बाब में मौजूद है हदीस पाक नंबर दो हज़ार आठ सौ उनचास और ये हदीस पाक जो है इसको देखने के लिए

और ये बात बतौर फखर नहीं कहता और फरमाते हैं, मैं सबसे पहली शफात करने वाला हूँ और सबसे पहला शफात कबूल किया गया हूँ और यह बात फखर के तौर पर नहीं फरमाता मौज में औसत हदीस पाक नंबर एक सौ सत्तर नंबर अरबाद बिन सारिया रजी अल्लाह तवायत है कि नबी पाकली फरमाया बेशक में अल्लाह ताला तजूर लोहे महफूज में ख़ातमनबी जी लिखा था जब आदम अपनी मिट्टी में घूे हुए थे मुसनद इमाम महमद हदीस पाक नंबर ए सत्रह हजार एक सौ तेईस नंबर सात हजरत से रिवायत है सरकार दोआलम सल्आस ने इशात फरमाया बेशक रसालत और नबूवत ख़त्म हो गई अब मेरे बाद ना कोई रसूल है ना कोई नबी तिरवी शरीफ की है किताब या अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हदीस पाक नंबर दो हज़ार दो सौ उनासी नंबर आठ हज़रत साब भी नबी वकास से रिवायत है सरकारी दोआलम नूर मुजस्म शाहिबनी आदम सल अल्ला वसम ने हजरत अली उलमरत कर रमल्ह तक करीम से फरमाया हारून मूसरा मेरे आकाशा फरमाते क्या तुम इस पर राजी नहीं कि तुम यहाँ मेरी नियाबत में ऐसे रहो जैसे हारून आलामूसा जब अपने रबसे कलाम के लिए हाज़र हुए तो हारून सलाम को अपनी नियाबत में छोड़ गए थे हाँ ये फ़र्क है कहा फरमाते हाँ ये फ़र्क है कि हारून अलैहिस्सलाम नबी थे जबकि मेरी तशरीफ़ आवरी के बाद दूसरे के लिए नबूत नहीं इसलिए तुम नबी नहीं हो मुसमश की हदीसी पाक की किताब फ़ज़ाल साहबा में मौजूद है आ, मिन फ़ाल अली इबन अबी तालिब रज़ी ते हदीस पा का नंबर आ, दो हज़ार चार सौ चार नंबर नौ हज़रत अलीतजी शेर ख़ुदा करमल करीम नबी करीम अलैहि वसल्लम के शुल बयान करते हुए फरमाते सरकार दो के दो कंधों के दरमियान मोहर नबूत थी और आप सल्ला व्लम ख़ाताबी जी थे तीन शरीफ की हदीस पाक है दो हज़ार दो सौ उनासी नंबर दस हजरत अबू अमामा बाहली रदी अल्लाह तु से रिवायत है के नबी पाक सल् वसल्लम ने नेरशात फरमाया एलोगो बेशक मेरे बाद कोई नबी नहीं और तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं लिहाजा तुम अपने रब की इबादत करो पांच नमाज़ें पढ़ो अपने महीने के रोज़े रखो अपने मालों की खुश दिली के साथ ज़कात अदा करो और अपने काम की इतात करो और अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाओ मौजुमकबीर ये हदीसी पाक है हदीस पाक नंबर सात हज़ार आठ पाँच सौ पैंतीस तो अल्लाह करे कि जो हदीसी पाक बयान हुई हैं इनको हम बार बार सुने बार बार पढ़े और अपने जैनशी कर लें और इनको आगे तक भी पहुँचाएँ और ये भी नोट फरमा लीजिए याद रखिए सरकार दोम सल वसम की ख़त नबूत के दलाल और मुनकरों के रद के बारे में मज़ीद मालूम हासिल करने के लिए फतवा रजविया शरीफ की जिल्द नंबर चौदह में मौजूद रसाला जो है ख़तमुल खतम ख़तमबी जीन यानी सरकार सल वसम के आखिरी नबी होने के दलायल और पंद्रहवीं जिल्द में मौजूद रसाला जजाउल ख़तबा यानी ख़तम नबूत के इनकार करने वालों का रद इसका मुतारा कर लीजिए उम्मीद इनशा फ़ायदा होगा को अगर समझ नहीं आती तो क्राम से राबा करके इस रसाले को सुन लीजिए यकीनन आ, कोशिश करेंगे तो आ जाएगी अला हजरत अल्लाह तरह इनशा पी एच डी हो रही है उम्मीद है इंशाल्लाह जिस तरह आ, कोशिश जारी है आ, इसके ऊपर इंशाल्लाह आपको आसान आ, जो है में भी फ़तावर रजिया मिल पढ़ने का मौका मिल जाएगा इसके ऊपर काम जारी वारी है अल्लाह ताला अमीर अहलसनत को मरदराजबल ख़ैर अता फ़रमाए दावत इस्लामी की तमाम मजालस को जो है अल्लाह ताली तरक्याता फ़रमाए ये आपके लिए आसान करके इनशाला पेश कर कोशिश की जा रही है आ, दुआ करता हूँ अल्लाह पाक हमें जो सुना है जो सुनाया है इसको याद रख कर आमल करके दूसरों तक पहुँचाने की तोफ़ी अता फ़रमाए آمين بجاه النبي الأمين صلى الله عليه وسلم